इसे बोलते हैं अमीरों के चोचले दोस्तों। दरअसल इस आदमी की दुकान पर एक औरत आती है और उनसे बोलती है कि मेरे लिए एक ऐसी कुर्सी बना दो जो सिर्फ एक ही लकड़ी से बनी हो, दूसरी किसी भी लकड़ी से वह जुड़ी हुई नहीं होनी चाहिए। तो आदमी सोचता है भाई यह क्या बवाल है, लेकिन उसको पैसे ज्यादा मिल रहे थे तो उसने काम शुरू कर दिया। अब देखना ये है कि ये आदमी सिर्फ एक लकड़ी की मदद से पूरा कुर्सी बना पाएगा या फिर नहीं। लेकिन उसे देखने से पहले 35 और 35 कितना होता है कमेंट में बताएं और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों लास्ट में ये आदमी इतना सुंदर कुर्सी बना देता है जिसे देखकर औरत बेहद ही खुश हो जाती है और 10 की जगह 20,000 दे देती है। फिर से अमीरों के चोंचले।